गाइस ये देखिए, ठीक हमारे शिप के सामने हमारे कंपनी का एक दूसरा शिप है, ठीक है। कार्निवल ड्रीम करके इसका नाम है, शिप का नाम। वो आपको दिख रही है इसका बॉटम पार्ट, जो लाल लाइन दिख रही है, उससे नीचे भी इसमें 4 फ्लोर है और 12 फ्लोर ऊपर है। वो रेड लाइन से ऊपर 12 फ्लोर है। तो टोटल कितना हो गए, 12 और 4 16 फ्लोर। तो सोचिए इतने एक छोटे से शिप में, छोटा नहीं है बहुत बड़ा है। ये देखिए, ये देखिए। और वो सामने जो वो हिस्सा दिख रहा है बाहर को निकला हुआ, वहाँ पर है ब्रिज, जहाँ से इसको हैंडल करते हैं। लोगो, ये कार्निवल कंपनी का लोगो है ये वाला।